हेलो दोस्तों, चलिए आज मैं बनाने जा रही हूँ लेमन टी। मसाले वाली लेमन टी बना के सिखाती हूँ कैसे बनाया जाता है। चलिए, सबसे पहले मैं एक गिलास से थोड़ा सा 2 कप पानी लूँगी चाय बनाने के लिए और इसे मैं गैस पे रख देती हूँ। चलिए, मसाले वाली चाय बनाने के लिए मुझे चाहिए काली मिर्च, तेज पत्ता, 2 तुलसी, नींबू, बड़ी अदरक और मैंने लिए है चाय पत्ती, चीनी और दालचीनी ली हूँ। इन सारी चीज़ों से मैं बनाऊंगी मसाले वाली लेमन टी, जो बहुत ही खट्टे और चटपटे होते हैं और बहुत ही सेहत के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं और खांसी वगैरह में भी बहुत काम आते हैं। चलिए, मैं चाय पत्ती डाली हूँ, थोड़ा सा चाय पत्ती लूँगी, आधा चम्मच। लेमन टी में चाय पत्ती की मात्रा बहुत कम लगती है और चीनी की मात्रा उससे ज़्यादा लगती है। मैं चीनी डालूँगी, कम से कम 2 कप चाय ली हूँ तो उसके लिए मैंने 4 से 5 चम्मच चीनी डालना है ताकि ये मीठी बने। आप अगर मीठा कम पीते हैं तो आप मीठा कम डाल सकते हैं, लेकिन मुझे मीठे पसंद है इसलिए मैं इसमें चीनी की मात्रा थोड़ा ज़्यादा डाली हूँ। ध्यान दीजिएगा। अब मैं डालती हूँ उस काली मिर्च को पूरी तरह से कूट कर मैं इसमें डाल दूँगी। तेज पत्ता डालूँगी, तुलसी पत्ता, अदरक कूटे हुए, 2 लौंग, दालचीनी और 2 मिनट तक इसे अच्छी तरह से खौलते रहने देना है। इसे उबलते रहना है ताकि सारे मसाले इसमें अच्छी तरह से इसके टेस्ट आ जाए और पक जाए। पानी में इनके टेस्ट आ जाने चाहिए, इसलिए मैं इसे 2 से 3 मिनट ऐसे ही पकाते रहूँगी। जब इसमें अच्छी तरह से उबाल आ जाए, चलिए मैं गैस को बंद करती हूँ और मैं अब इसे मैं कप में छानती हूँ। लीजिए, मैंने कप में इसे छान लिया है। अब मैं इसमें नींबू निचोड़ूंगी। ये लीजिए, हमारा नींबू का मसालेदार चाय रेडी है। ये पीने में बहुत ही अच्छे हैं और सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। और अगर आपको खांसी हो रखी है तो इसके लिए बहुत ही अच्छा काढ़ा की तरह काम आता है।